दोस्तों Vivo X200 FE जो है ना सिर्फ एक फ्लैगशिप किलर नहीं है, ये एक आईफोन किलर भी है। एक तो इसका इन हैंड फील जबरदस्त है। बैटरी के मामले में इस फोन से लिटरली डबल है। इसमें 6500 मिली एम्पियर की बैटरी आती है। 4 टाइम्स आईफोन के कंपैरिजन में चार्जिंग फास्ट है। ऐसे कहते हैं आईफोन के कैमरास बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन फोटोज में X200 FE आईफोन को बीट करता है। वीडियोग्राफी में वो अच्छा है, बट इसके जो फोटोज है ना, स्पेशली पोर्ट्रेट जब आप निकालोगे ना, यू विल से वाओ। ये 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले आता है, इसमें आपको 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले मिलता है, एंड दैट टू वेरी ब्राइट। बहुत ही पतले बेजल्स है। ये भी आपको 55